आइए भाइयों, ताजा गुलाल, पक्के रंग और चमकीली पिचकारियाँ। ऐसी पिचकारी कि एक बार मारो तो 7 दिन रंग ना उतरे। मामा मामा, वो देखो, बंटी अंकल के पास कितनी सुंदर नीली पिचकारी है। क्या हम वो ले सकते हैं? बेटा, वो पिचकारी बहुत महंगी है। अभी हमें पूरे हफ्ते के लिए दाना भी जमा करना है। घर चलकर देखते हैं, कुछ जुगाड़ करेंगे। हर बार आप यही कहती है मम्मा। क्या हमारी होली हमेशा सूखी ही रहेगी? तभी कालू कौवा और गोरी कौवी सच धज कर वहाँ आते हैं। उनके पास बड़े बड़े थैले यादव, नायरा राजवंशी, अरे भाई बंटी, ये लो सोने का सिक्का आलोक और सबसे पक्का काला रंग दे दो। ऐसा रंग कि जो भी रंगे वो मेरी तरह ही काला नजर आए। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं और सुनिए, वो सबसे महंगी वाली गुलाबी साड़ी भी पैक कर दीजिए। रानो चिड़िया, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ओहो, लकड़ियाँ चुन रही हो? होली पर जलने के लिए या चूल्हा जलाने के लिए? गोरी बहन, त्योहार तो दिल से मनाया जाता है। अमीर गरीब तो बस देखने का नजरिया है। अरे रानो, ज्ञान की बातें मत झाड़ो। बिना पैसों के गुलाल भी नहीं आता। दिल क्या खाप मनाएगा। चलो गोरी, यहाँ गरीबों की भीड़ बहुत है। रानो अपनी झोपड़ी में आती है। गुड़िया कोने में मुंह फुलाकर बैठी है। गुड़िया बेटी, उठो, उदास मत हो। मैंने सुना है कि पुराने ज़माने में पक्षी बाजार से रंग नहीं खरीदते थे। तो वो कैसे खेलते थे मम्मा? क्या वो बस पानी से खेलते थे? नहीं, वो कुदरत के रंगों से खेलते थे। मैं अभी उल्लू बाबा के पास जाकर पूछती हूँ। तुम देखना, हमारी होली सबसे अनोखी होगी। रानो ऊंचे बरगद के पेड़ पर बैठे ज्ञानी उल्लू बाबा के पास पहुँचती है। बाबा प्रणाम। बाजार के रंग बहुत महंगे हैं और कौवे मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। क्या कोई ऐसा रास्ता है कि मैं अपनी बेटी को खुश कर सकूं? रानो बेटी, कुदरत ने हर चीज में रंग भरा है। पश्चिम की तरफ जाओ, वहाँ टेसू के फूल खिले हैं। उन्हें पानी में उबालो तो केसरिया रंग बनेगा। नीम की पत्तियों को पीसोगी तो हरा रंग मिलेगा। बाबा, क्या वो रंग पक्के होंगे? वो रंग पक्के नहीं, सच्चे होंगे बेटी। वो शरीर को नुकसान नहीं, फायदा पहुंचाएंगे। रानो और गुड़िया जंगल के घने हिस्से में पहुंचती है, जहां नारंगी फूल लदे हैं। वाह मम्मा, ये फूल तो जलती हुई आग की तरह लग रहे हैं। क्या इन्हीं से रंग बनेगा? हाँ बेटा, ये टेसू के फूल है। चलो, इन्हें टोकरी में भर लो। थोड़ी हल्दी भी ले लेते हैं, पीला रंग बनाने के लिए। मम्मा, मुझे तो अभी से मजा आ रहा है। हम अपना खुद का रंग बनाएंगे। रानो चूल्हे पर पानी चढ़ाती है और उसमें फूल डालती है। भाप के साथ खुशबू फैलने लगती है। देखो गुड़िया, जैसे जैसे ये पानी उबल रहा है, इसका रंग कितना गहरा केसरिया हो रहा है। और मम्मा, ये जो आपने लाल मिट्टी और चंदन मिलाया है, ये तो बाजार के गुलाल से भी ज्यादा महक रहा है। यही तो जादू है बेटा। इसमें प्यार की मिठास है और मेहनत की महक। लल्लू तोता अपनी अजीबोगरीब बंगाली हिंदी स्टाइल में गाता हुआ रानो के घर की तरफ से गुजरता है। ओए मोरी लाला, होली आई रे। अरे, ये खुशबू कहाँ से आ रहा है? रानो दीदी, तुम क्या रसगुल्ला बना रही हो क्या? नहीं लल्लू भाई, ये होली के रंग हैं। ओए माँ, ये तो बहुत ठंडा ठंडा कूल कूल है। और रंग तो देखो, एकदम ऑथेंटिक। रानो दीदी, थोड़ा हमको भी दाओ ना, हम भी अपना फेदर रंगेंगे। रानो के घर के पास बिंदिया चिड़िया और बुलबुल चिड़िया आकर बैठती हैं। वे खिड़की के बाहर से अंदर देखते हैं। रानो बहन, तुम्हारे घर में तो वसंत खुद उतर आया है। क्या महक है। सच कहा बिंदिया, बाजार के रंगों में तो बस बदबू और धूल है। रानो, क्या हम तुम्हारी इस हर्बल होली पर एक गाना गा सकती हैं? क्यों नहीं बहनों, तुम्हारी आवाज़ मिल जाएगी तो मेरी गुड़िया की होली में 4 चांद लग जाएंगे। हाँ हाँ, मम्मा रंग बनाएंगी और बुलबुल दीदी गाना गाएंगी। होली का दिन आ गया है। कालू कौवा ने अपनी गैंग के साथ जहरीले और पक्के रंगों का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। ओए बंटी, ओए मिट्ठू, भागो मत। आज तो ऐसा रंग लगाऊंगा
कि साबुन भी हार मान जाए। अरे कालू, ये क्या लगा दिया? ये तो बहुत बदबूदार है और मेरी आंखों में जलन हो रही है। अरे ये रॉयल ब्लैक रंग है, महंगा वाला। चुपचाप रंग लगवाओ। थोड़ी ही देर में मस्ती चीखों में बदल जाती है। बाजार के केमिकल वाले रंगों ने असर दिखाना शुरू कर दिया है। बचाओ, मेरे पंख अकड़ गए हैं, मैं उड़ नहीं पा रहा। कालू जी, मेरी स्किन पर दाने निकल आए हैं, बहुत खुजली हो रही है। ये क्या हुआ? मेरी आंखें नहीं खुल रही, कोई बचाओ। सब लड़खड़ाते हुए डॉक्टर कबूतर के पास पहुंचते हैं। अरे अरे, ये क्या हाल बना लिया? ये रंग नहीं, जहर है। इन्हें तुरंत किसी खास औषधि से धोना होगा, वरना तुम सब बीमार पड़ जाओगे। डॉक्टर साहब, जो पैसे चाहिए ले लो, बस ये जलन ठीक कर दो। पैसे यहाँ काम नहीं आएंगे कालू। यहाँ कोई ठंडा और कुदरती इलाज चाहिए, जो मेरे पास अभी खत्म हो गया है। जब जंगल में हाहाकार मचा है, तभी ठाकुर भुल्ला चील अपनी भारी आवाज में चिल्लाता हुआ आता है। चुप हो जाओ सब, ये क्या रोना धोना लगा रखा है? होली है तो थोड़ा दर्द तो सहना पड़ेगा। कालू, घबराओ मत, मैं हूं ना। ठाकुर साहब, आप तो बड़े बलवान हैं, पर मेरी आंखें नहीं खुल रहीं, कुछ करिए। अरे, मैं अभी अपनी ताकत से इस जहर को आउच! अचानक उसकी खुद की खाल में खुजली होने लगती है। अरे, ये क्या? मुझे भी खुजली होने लगी। मेरी पूंछ तो पत्थर जैसी सख्त हो गई है। ठाकुर साहब, आपकी बहादुरी इस केमिकल के आगे काम नहीं आएगी। अब तो बस कोई चमत्कार ही बचा सकता है। मुझे लगता है मेरी ताकत यहाँ काम नहीं करेगी। हमें किसी की मदद लेनी ही होगी। रानो और गुड़िया बड़े बड़े मिट्टी के घड़ों में अपना बनाया रंग और साफ पानी लेकर आती हैं। भाइयों, घबराओ मत, मैं नीम का पानी और टेसू के अर्क का मिश्रण लाई हूँ। ये आपके रंगों को भी काटेगा और जलन भी मिटाएगा। ये लीजिए, ये चंदन का लेप लगाइए, सब ठीक हो जाएगा। रानो धीरे धीरे सबके चेहरे पर नीम का पानी छिड़कती है। आहा, रानो बहन, तुम्हारी इस औषधि ने तो कमाल कर दिया। जलन एकदम कम हो गई। मेरे पंख भी अब धीरे धीरे खुल रहे हैं। ये पानी तो बहुत चमत्कारी है। कालू कौवा अब शर्म के मारे अपना सिर झुकाए खड़ा है। रानो उसके पास जाती है। कालू भाई, क्या हुआ? आप तो कह रहे थे कि बिना पैसों के होली नहीं होती। मुझे माफ कर दो रानो, मेरे महंगे रंगों ने सबको रुला दिया और तुम्हारी गरीबी में बनी इस चीज ने सबको बचा लिया। आज मुझे समझ आया कि असली अमीरी पैसों में नहीं, नीयत में होती है। अब डर खत्म हो गया है। सब रानो के बनाए खुशबूदार केसरिया रंगों से एक दूसरे को रंग रहे हैं। अरे बाबा, अब आया ना असली मजा। होली खेले रानो दीदी के संग, नाचो सब। मम्मा देखो, आज सब हमारे रंग से खेल रहे हैं। हमारी होली तो सबसे बेस्ट है। हाँ बेटा, क्योंकि इसमें किसी का बुरा नहीं, सबका भला छुपा है। शाम ढल रही थी। पूरा जंगल केसरिया रंग और फूलों की खुशबू से सराबोर था। गरीब रानो ने आज साबित कर दिया कि अगर हुनर और प्यार साथ हो तो कुदरत का हर रंग अनमोल बन जाता है। हैप्पी होली।